हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग। देखिए, द योम किपुर वॉर, तो ये क्या है? इसराइल के ऊपर जो हुआ था 50 साल पहले, उससे अभी कंपेयर किया जा रहा है इस वॉर को। तो चलिए देखते हैं क्या है इस आर्टिकल में। द सरप्राइज अटैक बाय हमास ऑन इसराइल सैटरडे हैज ब्रॉट बैक मेमोरीज ऑफ द योम किपुर वॉर विच रीसेट इक्वेशन इन वेस्ट एशिया। तो वेस्ट एशिया में जो हुआ था पहले, वैसे मैं बता दूँ ये 50 ईयर्स पहले हुआ था, ठीक है। वॉट वॉज यम किपुर वॉर, क्या है ये? द यम किपुर वॉर वॉज फॉट बिटवीन इजराइल ऑन वन साइड एंड इजिप्ट एंड सीरिया ऑन अदर साइड फ्रॉम October 6 to 25 in 1973। इट इज ऑल्सो कॉल्ड द फोर्थ अरब इजराइली वॉर, कमिंग आफ्टर थ्री वॉर्स इन 1949, 1956, 1967। आफ्टर इट्स डिसिसिव विक्ट्री इन द सिक्स डे वॉर ऑफ 1967, इजराइल हैड एक्वायर्ड एन ऑरा ऑफ इनविंसिबिलिटी and also captured territories from its neighbors, including the Golan Heights from Syria and the Sinai Peninsula from Egypt. 6 years later, the two countries launched a coordinated attack on Israel. While Israel was aware of troops mobilization, it had not expected an attack in the holy Islamic month of Ramadan. Caught by surprise, Israel took time to mobilize its own soldiers, many of whom were on leave for Yom Kippur, or Day of Atonement, the holiest day for Judaism. Thus, initially Syria and Egypt made some gains. Israel was able to stem the advance on both Syrian and Egyptian sites after 3 days and soon launched counter-strike. Meanwhile, the US and Soviet Union stepped in to back Israel and Egypt, Syria respectively. US back kar raha tha Israel ko, USSR back kar raha tha Egypt aur Syria ko. And tensions between the superpower escalated dangerously. The first ceasefire brokered by the UN on October 22 did not hold. However, by October 25, a lasting ceasefire had been arrived at which Israel's reputation of invincibility dented. तो यहाँ पे थोड़ी सी इन लोगों की इनविंसिबिलिटी, मतलब हराया नहीं जा सकता, थोड़ा सा उस चीज़ के ऊपर फर्क पड़ा। चलिए मैं समरी आप लोगों को एंड में दूंगा। वॉट इज सिग्निफिकेंस ऑफ द वॉर? If Israel managed to break beat both the attackers, why is Yom Kippur still seen as a game changer? This was because its scramble of rally troops initially and the heavy casualties it suffered made it clear that Israel could be battered if not beaten in the battle. मतलब उसको गिराया जा सकता है अगर हराया नहीं जा सकता, मतलब चोट पहुंचाई जा सकती है अगर अच्छे से हराया ना जा सके। In fact, many analysts believe that Egypt's strategy behind the attack was not necessarily to defeat the military support of Israel, but to bruise it enough to bring it to the negotiable table. कि वो उसको हराना चाहते भी नहीं थे, वो उसको एक जो यहाँ पे हुआ ना invincibility को डेंट किया, वो वही उसको ये एक इमेज जो था उसको हरा नहीं सकता कोई, उसको थोड़ा सा चोट पहुँचाना चाहते थे। After the ceasefire, a peace process was set in motion. Under the 1978 Camp David Accord, Israel returned the Sinai Peninsula to Egypt. तो जो Sinai Peninsula था उसने Egypt को लौटा दिया। The 1979 Egyptian Israel Peace Treaty was the first instance of the Arab country recognizing Israel as a state. तो उसके बाद Israel को state की तरह देखा Arab countries ने। For Syria, however, the war brought no happy consequences. The Israel-Egypt peace deal had nothing for Syria, and Israel ended up occupying even more of the strategically important Golan Heights, which it holds to this day. तो आज भी इसराइल उसको होल्ड करता है। तो मतलब नुकसान किसका हुआ? सीरिया का। What is the current violence being compared? मतलब ये current जो violence है वो अभी यम किपुर वॉर से क्यों इसको compare किया जा रहा है? For one, पहला चीज़ क्या है? This has been the deadliest attack on Israel since the Yom Kippur War. Dusra, similarity in the criticism within Israel for the state being found unprepared. तो यहाँ पे state को unprepared पाया गया इसलिए, जैसे उस समय भी पाया गया था। The attack on Saturday came as a surprise despite Israel advanced intelligence and interception system. तो इतना advanced system था इन लोगों का, फिर भी ये लोग पकड़ नहीं पाए, इसीलिए Yom Kippur से उसको compare किया जा रहा है। While the 1973 war came on Yom Kippur, Saturday attack came when the many Israelis were preparing to observe Simchat Torah,
which marks the end of the annual cycle of public Torah reading and the beginning of new one. The Torah constitutes the first five book of the Hebrew Bible. तो आप देखिए इसमें हमारे लिए इम्पोर्टेंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हो जाता है। आप देखिए सबसे पहले योम किपुर हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, ये इससे तो नहीं हो रहा करते हैं। योम किपुर वॉर ये कब हुआ था, आप देखिए 1973 में, 1973 में इसमें क्या था, इज़राइल वर्सेस इजिप्ट एंड सीरिया, ठीक है। इज़राइल को बैक कौन कर रहा था, यूएसए, इसको कौन बैक कर रहा था, यूएसएसआर, ठीक है। ये लड़ाई हो रही थी, यहाँ पे यूएन उसमें सीज फायर करवाया, ट्रीटी क्या हुई, आप देखिए यहाँ पे हुआ ट्रीटी, यहाँ पे उसके डेंट पहुँच गई, सिग्निफिकेंस इन इजिप्ट बिहाइंड द अटैक सुपीरियर मुरुसेनो कैंप डेविड अकॉर्ड, ठीक है, रिटर्न सिनाई पेनिनसुला। तो 1978 में ही आप देखिए क्या है, कैंप डेविड अकॉर्ड, कैंप डेविड अकॉर्ड हुआ था, ठीक है। यहाँ पे इजिप्ट को क्या किया इन्होंने, सिनाई पेनिनसुला किसको दे दिया, इजिप्ट को, रिटर्न, ठीक है, रिटर्न कर दिया, ये तो हो गया। और सीरिया को क्या मिला, सीरिया को क्या मिला, कुछ नहीं, बाबा जी का ठुल्लू, कुछ नहीं मिला सीरिया को यहाँ पर। तो ये तो हो गया, ये हमने देख लिया कौन कौन सपोर्ट कर रहा था। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है, हाँ पहले उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ इसको कंपेयर क्यों किया जा रहा है, वाई कंपेयर। तो पहला रीज़न वाई कंपेयर, क्योंकि इज़राइल जो है अनप्रिपेयर्ड था पहले की तरह। सेकंड क्या रीज़न है, आप देखिए सिमिलैरिटी ऑफ क्रिटिसिज्म इज स्टिल बीइंग फाउंड अनप्रिपेयर्ड, पहला हो गया कि डेडलीएस्ट है, सेकंड ये हो गया कि डेडलीएस्ट आफ्टर यम किपूर वॉर, ठीक है, उसके बाद का सबसे डेडलीएस्ट यही हुआ। अब देखते हैं इसमें दो चीज़ हमें ज्यूइश से रिलेटेड होनी चाहिए। अब ये जो अकॉर्ड हुआ था इसके बाद अरब वर्ल्ड ने, अरब वर्ल्ड रिकॉग्नाइज्ड सीरिया और इज़राइल, उसके बाद इज़राइल को रिकॉग्नाइज किया गया था। अब देखिए क्या होता है, ये देखिए इज़राइल, इज़राइल को पता था ट्रूप्स मोबिलाइज हो रहे हैं पहले, पर उनको ये नहीं पता था कि रमज़ान के मंथ में वो लोग अटैक कर देंगे। तो रमज़ान में उन्होंने अटैक किया, उस समय उसके सोल्जर कहाँ पे गए थे, योम किपुर के पास, वो जो डे था उनका सेलिब्रेट कर रहे थे, डे ऑफ अटोनमेंट, डे ऑफ अटोनमेंट, और ये होलीस्ट डे है जुडाइज्म में। तो आप देखिए हमारे लिए जुडाइज्म का होलीस्ट डे है क्या है, आपका योम किपुर, और ये रमज़ान के साथ ओवरलैप हो रहा है, ठीक है। आप देखिए योम किपुर, यम रमज़ान किसके लिए है, इस्लाम का, मतलब आप देखो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो गई। और अभी वाला जो था, ये जो अभी रिसेंटली वॉर हुआ है, आप देखिए उसको क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये तोरा रीडिंग है, ये किसके लिए, जुडाइज्म के लिए। अब देखिए इसमें मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ आप लोगों को, एक बार मैं दूसरा पेन ले लूँ समझाने के लिए। अब देखिए इंडिया में भी रमज़ान मनाया जाता है, उसके साथ इंडियन फेस्टिवल भी ओवरलैप करते हैं। जुडाइज्म में भी आप देखिए उसी टाइम पे योम किपुर मनाया जाता है, जब सारे के सारे होली फेस्टिवल्स एक ही डे को मनाए जाते हैं या एक ही मंथ में मनाए जाते हैं, थोड़े बहुत ऊपर नीचे, तो क्या हमें ये नहीं समझ में आना चाहिए कि सही में सारी चीज़ों का महत्व एक ही है,
हम लोग आपस में लड़ते क्यों हैं? वाई फाइट? हम लोग, ये बहुत यूटोपियन कंसेप्ट में बोल रहा हूँ, पर आप मतलब कभी कोई भी सुन रहा है, इस चीज को बहुत सोच समझ के सोचो ना, मतलब थोड़े इसके ऊपर डीप थिंकिंग करो। हम लड़ते क्यों हैं? हम आराम से तो मना सकते हैं ना यार, हम भी उनका मना है, वो भी हमारा मना है, कोई भी रिलीजन हो, लड़ना क्यों है? मेरे को ये नहीं समझ में आता है भाई। अगर सही बात है, अगर रिलीजन आपको लड़ना सिखा रहा है ना, रिलीजन मेक्स यू मेक्स और टेक्स यू एट वॉर, देन प्लीज लीव दैट रिलीजन। तो उस रिलीजन को छोड़ दो, क्योंकि भगवान लड़ना नहीं सिखाते हैं। और ये मैं बता दे रहा हूँ, चाहे मेरे भगवान हो, चाहे किसी के भगवान हो, चाहे जीसस हो, चाहे अल्लाह हो, चाहे सिख गुरु हो, कोई भी हो, कोई लड़ना तो नहीं सिखा रहा है। हर जगह लिखा है पीसफुली रहो, कुछ गलत इंटरप्रिटेशन हो जाते हैं। खैर, अब ये सब चीज़ों का क्या ही मतलब है, मेरे बोलने से कौन सा चेंज हो जाएगा। खैर, इस आर्टिकल में हमने देख लिया इसराइल का और इजिप्ट का और सीरिया का। अब लोकेशन एक इम्पॉर्टेंट हो जाती है, मैं आप लोगों को बता दूँ, जस्ट अ सेकेंड, लोकेशन हमारे लिए, मैं थोड़ा पॉइंट से डाइवर्ट हो गया था, लोकेशन हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंट हो जाती है। यहाँ पे इसराइल है, ठीक है, इसराइल थोड़ा लंबा ऐसे है, नीचे में इजिप्ट है, ठीक है, ऊपर में सीरिया है, यहाँ पे जॉर्डन है, जॉर्डन के आगे यूएई है आपका, यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी है, ठीक है, यहाँ पे लेबनन है। तो आप देखिए, ये लोकेशन बन रहा है सीरिया का, तो ये इसराइल है, तो ऊपर से अटैक और नीचे से अटैक, ये इसराइल से उस टाइम हुआ था, अगर हम समझे तो। इन दोनों ने कोऑर्डिनेट करके इसराइल पे अटैक किया था, इजिप्ट वालों ने और सीरिया वालों ने। तो ये था लोकेशन आप लोगों के लिए, इधर में मेडिटेरेनियन सी, ऊपर में लेबनन, इधर में जॉर्डन, जॉर्डन के आगे यूएई। तो सो थैंक यू गाइज, एंड प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव योर ड्रीम। और भाई, रिलीजन के नाम पे कोई लड़ाई करे तो उसको हाथ जोड़ के बोलो छोड़ दो अपना रिलीजन। और हाँ, अगर कोई सामने लड़े तो भाई लड़ो भी, क्योंकि रिलीजन चुप रहना भी तो नहीं सिखाता है। तो थैंक यू गाइज, एंड प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स।